बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज के सत्र में आप सभी का। दोस्तों, बरसात का मौसम और इस पर आधारित स्वरचित पंक्तियां लेकर मैं आज प्रस्तुत हूँ। निवेदन करूंगी ये पंक्तियां जिनमें बरसात के मौसम में फुर्सत के पलों में भीगने का क्या आनंद होता है, वो बरसात की बूंदों से मिलने वाली ठंडक एक अलग से आनंद का जो एहसास देती है, और उसके साथ हम सभी के हृदय में हमारे अपनों की जो यादें उमड़ती हैं, उनके साथ बिताए पलों का जो आभास होता है, और अगर हमारे वो अपने साथ हो तो फिर हमारे आनंद की तो सीमा नहीं होती। तो ये बरसात किन किन रूपों में हमें आनंदित करता है, हम सभी जीवन में कभी न कभी इसका आभास, इसका एहसास कर चुके हैं, करते रहते हैं और करते रहेंगे। इन्हीं पर आधारित पंक्तियां हमारे वो अपने जिनको सोचकर, जिनकी याद कर या जिनके साथ हम आनंदित होते हैं, ऐसे बरसात का आनंद कई गुना बढ़ता है। वो कोई भी रिश्ता हो सकता है जो आपके दिल के पास हो। समर्पित करती हूँ ये पंक्तियां, श्रवण करें और बरसात के आनंद को और भी कई गुना बढ़ने दीजिए। फिर से सनम वो ही बरसात होती, फिर से इसलिए क्योंकि आज की जो दौड़ भाग का समय चल रहा है, कई बार हम भूल जाते हैं कि ये अलग अलग तरीके के मौसम हमें क्या आनंद देते हैं, हमें अपने के साथ बिताने के लिए समय होना चाहिए, निकालना चाहिए, और जब नहीं निकालते हैं तो पिछली यादों का ही हम आनंद लेते हैं। फिर से सनम वो ही बरसात होती, तू मेरे साथ होता, मैं तेरे पास होती, जमाने को पल भर जो हम भूल जाते, जो सदियों न भूले वो जीवन सजाते, ये बारिश की बूंदे हमें जो भिगाती, खुशियों के फूलों से हमको सजाती, वो मिट्टी की खुशबू में खोए से जाते, हम ऐसे मिलन की कहानी बनाते, यूं काली घटा का घिर घिर के आना, यूं काली घटा का घिर घिर के आना, हृदय का हमारे प्रणय गीत गाना, यूं काली घटा घिर घिर के आना, हृदय का हमारे प्रणय गीत गाना, ठहर जा समय तू कभी भी न बदले, ठहर जा समय तू कभी भी न बदले, सनम से मेरा हाथ मिलकर न छूटे, फिर से सनम वो ही बरसात होती, तू मेरे साथ होता, मैं तेरे पास होती, जमाने को पल भर जो हम भूल जाते, जो सदियों न भूले वो जीवन सजाते, ये बारिश की बूंदें हमें जो भिगाती,
खुशियों के फूलों से हमको सजाती, वो मिट्टी की खुशबू में खोए से जाते, हम ऐसे मिलन की कहानी बनाते। युकाली घटा का घिर घिर के आना, हृदय का हमारे प्रणय गीत गाना, ठहर जा समय तू कभी भी न बदले, सनम से मेरा हाथ मिलकर